Quickly, I would like to tell you some features that might help you to watch my videos in a better way. The first thing is you might watching this video because for a particular question you want to watch the explanation of that particular question. For this, you can tap on this description arrow and on your mobile phone, and here in the description box I have provided the timings of the videos for a particular question. For example, you want to see the explanation of 17th question, you can directly try to reach at the time of 32.55 minutes. So this is how you can directly reach to the question. And another method is in the comment box I have provided the hyperlinks for particular question. These hyperlinks are very useful. You can simply tap on these blue numbers and the video will automatically start from that particular location. For example, you want to see the explanation of 17th question, you can simply tap on this 32.55. Video will start automatically from that place. So this is the first feature, and the second, actually it is not a feature, it is a problem. Sometimes it might happen that the quality of the video might be very poor. So this is mainly because of the setting of the video quality. To improve the video quality, you have to tap on the top of the three dots, and when you tap there on this new window, you tap on the quality, and you can change the quality of the video. And if you are watching my video and you are observing that it is blur, you can change this quality level as well. The last feature is if you feel that I'm speaking too fast or I'm speaking too slow, you can decrease or increase my speaking speed as well. For this, you have to again tap on these three dots, and here the third option is playback speed. Usually it is normal, and you can increase or decrease my speed as well. Okay, so hopefully these features would be helpful to you, and okay, let us start our video. First word is distinguish. Distinguish, it is a verb, and let us see its meaning. To notice or understand the difference between two things, or to make one person or thing seem different from another. So distinguish, it is very much similar to the word difference, and let us read an example. Here is a color blind. He is a color blind and can't distinguish, can't differentiate red or green easily, or can't distinguish the difference between red and green easily. I sometimes have difficulty distinguishing Spanish from Portuguese. So this is the word distinguish, and it has one another meaning, that is distinguish yourself. To do something so well that you are admired and praised for it. If aap itna koi cheez itne acche se karte ho ki sabhi se aap better kar rahe ho, that is also called distinguished. He distinguished himself as a writer at a very early age. So इस तरह से भी इस वर्ड को यूज किया जा सकता है. Well, the first word is vulnerable. Vulnerable. Vulnerable, and it is an adjective. Its meaning is able to be easily physically, emotionally, or mentally hurt, influenced, or attacked. So कोई चीज़ है जो जिसको इजीली हर्ट किया जा सकता है, उस चीज़ को हम डिफाइन कर सकते हैं एज अ वल्नरेबल. एंड लेट अस सी
An example, I felt very vulnerable standing there without any clothes on. And the next example is, it is on economic policy that the government is most vulnerable. And another example, it is easy one. Tourists are more vulnerable to attack because they do not know which areas of the city to avoid. And so this is word vulnerable. Its opposite word is invulnerable. Invulnerable. And its meaning is impossible to damage or hurt in any way. So exactly opposite way ho gaya us word ka. तो वल्नरेबल की जो वर्ड फैमिली है उसको भी देखा जा सकता है. वर्ड फैमिली में आ गया वल्नरेबिलिटी, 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 एंड इट इज अ नाउन. नाउ यू वांट अ डॉक्टर हु अंडरस्टैंड्स द पेशेंट्स वल्नरेबिलिटी, पेशेंट्स वल्नरेबिलिटी. So that's it. So next word is entrenched. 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 It is an adjective and its meaning is mainly disapproving. So let us read its definition. Entrenched ideas are so fixed and have existed for so long that they cannot be changed. तो कोई ऐसा belief जो बहुत ही strong हो और जिसको change नहीं किया जा सकता, we can cause entrenched. And example is, it is very difficult to change attitudes that have become so deeply entrenched over the years. तो वो attitude change करना बहुत ही मुश्किल है जो entrenched बन चुका है, बड़ा deeply entrenched बन चुका है कई सालों से. Another example is, the organization was often criticized for being too entrenched in its views. So entrenched means something, कोई idea है जो कोई belief है जो बहुत ही ज़्यादा fixed हो चुका है और जिसको change नहीं किया जा सकता. तो इसकी पूरी word family को भी देखा जा सकता है. तो later जो word है, these are entreating, entreating, entreaty, and entrench, entrench. ये three words हैं जो इसकी word family से आते हैं. आप इसका भी meaning further check out कर सकते हो. So next word is volatile. Volatile, it is an adjective. Let us see its pronunciation. Volatile. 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 And volatile, it is an adjective and its meaning is changing. Change that occurs very suddenly. And its definition is likely to change suddenly and unexpectedly, especially by getting worse. तो कोई चीज़ है जो बड़ी जल्दी से चेंज हो रही है एंड अनएक्सपेक्टेडली चेंज हो रही है, उसको हम बोल सकते हैं कि इट इज़ अ वोलाटाइल. एंड स्पेशली इट इज़ अ नेगेटिव वर्ड, जो नेगेटिव सेंस में चेंज हो रही है चीज़. सो फूड एंड फ्यूल प्राइजेस आर वेरी वोलाटाइल इन अ वॉर सिचुएशन. जो फूड और फ्यूल के प्राइजेस हैं वो सडनली चेंज होते हैं इन अ वॉर सिचुएशन. द सिचुएशन was made more volatile by the fact that people had been drinking a lot of alcohol. The situation है उसको और ज़्यादा suddenly change होने वाली बना दी गई है, बना दी गई थी, क्योंकि जो जो लोग थे वो बहुत ज़्यादा alcohol पी रहे थे. Okay, so इसकी जो मेन है वो यही है कि जो चीज़ जो जो सडन चेंज हो रही है उसको हम रिकॉग्नाइज कर सकते हैं एज अ वोलाटाइल. तो इसके वर्ड फैमिली में एक और वर्ड है, दैट इज इसको नाउन फॉर्म में कन्वर्ट किया जा सकता है, वोलाटाइलिटी, वोलाटिलिटी, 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 वोलाटिलिटी. So volatility इसकी noun form चली गई. तो volatility in wheat on Wednesday resulted in a single day trading record in Kansas City. So
So this is the word volatility. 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 Well, next word is smallholder. Smallholder. Smallholder, it is a noun and its meaning is a person who owns or manages an agriculture holding smaller than a farm. So, छोटे किसान को हम स्मॉल होल्डर बोल देते हैं. सो अ पर्सन हु ओन्स एंड मैनेजेस अ एग्रीकल्चर होल्डिंग स्मॉलर देन अ फार्म. नेक्स्ट वर्ड इज एडवर्स. इट इज एन एडजेक्टिव. Adverse. एडवर्स एंड इट्स डेफिनेशन इज हैविंग अ नेगेटिव और हार्मफुल इफेक्ट ऑन समथिंग. The match has been cancelled because of adverse weather condition. तो it is an adjective. कुछ अगर कोई थिंग है उसके कुछ नेगेटिव और हार्मफुल इफेक्ट हैं, हम उसको उसके आगे ये वर्ड यूज कर सकते हैं, दैट इज एडवर्स. सो स्मोकिंग हैज सम एडवर्स इफेक्ट ऑन आवर हेल्थ. Another example is, so far the drug is thought not to have any adverse effects. So this is how we can use this word. And let us see another word from this words family, that is adversely. Adversely, it is an adverb. So adverse का adverb बन जाएगा adversely. Well, next word is intuitive and it is an adjective. Intuitive. Intuitive and its meaning is based on feelings rather than facts or proof. Based on feelings rather than facts or proof. So, कोई बिलीफ है जो सिर्फ फीलिंग्स के ऊपर डिपेंड कर रहा है, उसका कोई सॉलिड प्रूफ नहीं है, दैट इज कॉल्ड इंट्यूटिव. इसकी एग्जाम्पल बड़ी अच्छी दी हुई है, दैट इज मोस्ट पीपल हैव एन इंट्यूटिव सेंस ऑफ राइट एंड रॉन्ग. मोस्ट पीपल हैव एन इंट्यूटिव सेंस ऑफ राइट एंड रॉन्ग. समटाइम्स हम हमें कोई चीज़ गलत लग रही होती है लेकिन हमारे पास उसका कोई प्रूफ नहीं होता, तो वो एक सेंस से हम बोल सकते हैं कि ये चीज़ राइट है या रॉन्ग है. मोस्ट पीपल हैव एन इंट्यूटिव सेंस ऑफ राइट एंड रॉन्ग. So next word is mitigate. It is a verb and it is a very formal word. Mitigate. Mitigate and its meaning is to make something less harmful, unpleasant or bad. To make something less harmful, unpleasant or bad. किसी चीज जो चीज बुरी है उसको कम हार्मफुल कम अनप्लेजेंट बनाना, दैट इज कॉल्ड मिटिगेट. इट इज अनक्लियर हाउ टू मिटिगेट the effects of tourism on the island. So this is how we can use this word. So इसकी पूरी word family को देखा जा सकता है. Mitigate, it is a verb. Mitigation, इसकी noun form है. And mitigating, mitigated. तो ये adjective verb, इस तरह से हम इसकी word form को change कर सकते हैं. It is a very useful word. So next word is alleviate. And it is a verb and it is also a very formal word, alleviate. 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 To make something bad such as pain or problems less severe. तो mitigation, mitigate जैसा वर्ड ही है ये. The drugs did nothing to alleviate her pain or suffering. So, alleviate. इट इज़ वेरी मच सिमिलर टू द वर्ड मिटिगेट, कि कोई प्रॉब्लम है जब पेन है उसको कम कर देना. जैसे हम कोई मेडिसिन खा रहे होते हैं अपना कोई पेन को एलिविएट करने के लिए या फिर उसको मिटिगेट करने के लिए. सो द लास्ट वर्ड इज रेजिलियंट. Resilient. रेजिलियंट एंड इट्स मीनिंग इज एबल टू बी हैप्पी सक्सेसफुल एक्सेट्रा अगेन आफ्टर समथिंग डिफिकल्ट और बैड हैज हैपन्ड. तो किसी चीज़ की एबिलिटी कि वो दोबारा से हैप्पी हो जाए, सक्सेसफुल हो जाए, जैसे वो पहले था किसी डिफिकल्ट सिचुएशन के थ्रू निकलने के बाद.
So she is a resilient girl. She won't be unhappy for long time. So another definition is, optimists argue that the economy may prove more resilient. So इसका जो second definition है उससे शायद आपको थोड़ा सा ज़्यादा clear हो जाएगा. That is able to quickly return to its usual shape after being bent, stretched or pressed. This rubber ball is very resilient and immediately springs back into shape. तो रबर रबर की बॉल से जजमेंट करना इस वर्ड को इजी रहेगा आपके लिए. हेलो फ्रेंड्स, वेल इन दिस वीडियो आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन द आंसर्स ऑफ वेरियस क्वेश्चंस दैट आर आस्क्ड इन दिस आर्टिकल एंड आई टुक दिस आर्टिकल फ्रॉम कैम्ब्रिज 12 टेस्ट 2 एंड पैसेज नंबर 1. वेल इन दिस वीडियो आई विल एक्सप्लेन द each and every question in this article and I will tell you where the answer of these questions lies in this article and why this is the answer, why other answers are not the right answers, and second thing, I will also discuss the some techniques that are really useful to do a particular type of questions. So without wasting any more time, let us start looking at what types of questions are available in this article. So first, there is a information matching type of question. इसमें which paragraph contains the following information. तो इस particular type question को किस तरह से deal करेंगे? So if we start reading first सेंटेंस और फिर इस सेंटेंस को पढ़ के आई विल ट्राई टू फाइंड आउट द पर्टिकुलर पैराग्राफ. आई थिंक इट वोंट वर्क बिकॉज वो जो फर्स्ट इंफॉर्मेशन है वो सारे पैसे में कहीं पर भी हो सकती है. तो मेरी टेक्निक इस क्वेश्चन को करने को क्या रहेगी, आई विल रीड फर्स्ट पैसेज, उसको ध्यान से पढ़ेंगे एंड आफ्टर दैट आई विल कम हियर एंड ट्राई टू सी कि इन तीनों में से कौन सी मैच कर रही है. सो आई होप यू आर गेटिंग माई पॉइंट. तो ये तो फर्स्ट क्वेश्चन की टेक्निक हो गई. आफ्टर दैट द सेकेंड टाइप ऑफ क्वेश्चन इज हेयर इज द लिस्ट ऑफ द पीपल. वी हैव लिस्ट ऑफ द पीपल एंड अबव दे हैव गिवन द स्टेटमेंट्स और हमें वी हैव टू मैच कि कौन सा बंदा कौन सी स्टेटमेंट दे रहा है. तो इसके लिए मेरी टेक्निक क्या रहेगी, जब मैं पैसेज थॉरली पढ़ रहा हूंगा, जिस पर्सन का भी पहले नाम आ गया, जैसे इस बंदे का नाम आया कनोआ एफ नवाज, तो जब इसका नाम आया तो इसको मैंने सर्कल कर लिया. ही इज द फर्स्ट पर्सन, जब मैं पढ़ रहा था तो पहला इसका नाम आया मेरे पास, तो इसको सर्कल किया और यहां पर आके इसके ऊपर मैंने एरो लगा ली. तो दैट मीन्स कि मैं अभी इसी के ऊपर फोकस कर रहा हूं. तो इसके बारे में जो भी बात हो रही है वो मैंने पैसे में पढ़ी और यहां पर आके मैंने गैस वर्क स्टार्ट करना किया कि मैं पहली स्टेटमेंट पढ़ी, क्या इससे भी वो बात कर रहा है, इससे रेलेवेंट नहीं कर रहा. फिर नेक्स्ट स्टेटमेंट पढ़ी, फिर नेक्स्ट पढ़ी, तो मुझे जैसे ये लगा कि ये नाइन्थ है इसकी जो मैच कर रही है इससे बात. तो मीन माई होल प्रोसेस इज आई विल नॉट रीड दीज थिंग्स वेरी मच फर्स्ट, और मेरा बस यही रहेगा कि जो भी पहले बंदे का नाम आया उसको पकड़ो और उसके अकॉर्डिंग देखो कि वो कौन सी स्टेटमेंट बोल रहा है. और लास्टली ये थोड़े से डायरेक्ट क्वेश्चन है तो एंड में दिए हुए हैं, तो इसका इन दोनों का आंसर कहीं पर भी थ्रू आउट द आर्टिकल हो सकता है. तो मैं जस्ट एक बार इस दो क्वेश्चन को अच्छे से पढ़ लूंगा तो जो जब मैं ये आर्टिकल कर रहा हूंगा तो साथ के साथ मैं इसको देख पाऊंगा. सो आई मीन ये तीनों टाइप के क्वेश्चन है उनको साथ के साथ ही करना होगा. ऐसा नहीं है कि मैं पहले इसको खत्म करूंगा फिर मैं इसको खत्म करूंगा और फिर मैं इसको खत्म करूंगा. तो तीनों टाइप के क्वेश्चन के ऊपर हम पैरेलल चलेंगे. सो आफ्टर रीडिंग फर्स्ट पैसेज फिर मैं यहां पर आया और मुझे ये क्लियरली लगा कि ये फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर फर्स्ट
पैराग्राफ में है, अ रेफरेंस टू द कैरेक्टरिस्टिक्स दैट ओनली अप्लाई टू द फूड प्रोडक्शन, कि कोई ऐसी कैरेक्टरिस्टिक्स बताओ जो सिर्फ फूड प्रोडक्शन के ऊपर ही अप्लाई होती है. एंड इट इज गिवन इन द फर्स्ट पैसेज हियर, टू थिंग्स डिस्टिंग्विश फूड प्रोडक्शन. डिस्टिंग्विश का मतलब होता है कि अलग करते हैं. टू थिंग्स डिस्टिंग्विश फूड प्रोडक्शन फ्रॉम ऑल अदर प्रोडक्टिव इंडस्ट्रीज. फर्स्ट, एवरी सिंगल पर्सन नीड्स फूड एवरी डे एंड हैज अ राइट टू इट. एंड सेकेंड, इट इज ह्यूजली डिपेंडेंट ऑन नेचर. तो ये उन्होंने जैसे यहां पर पूछा है, अ रेफरेंस टू द, रेफरेंस होता है कि गिवन है वो चीज, अ रेफरेंस टू द कैरेक्टरिस्टिक्स दैट ओनली अप्लाई टू द फूड प्रोडक्शन. तो ये जो टू थिंग्स है जो सिर्फ फूड के ऊपर ही अप्लाई करती हैं, कि जो फूड है वो अदर अदर प्रोडक्टिव फूड प्रोडक्शन, अ रेफरेंस टू द कैरेक्टरिस्टिक्स दैट ओनली अप्लाई ऑन फूड प्रोडक्शन, कुछ ऐसी कैरेक्टरिस्टिक्स हैं जो सिर्फ फूड प्रोडक्शन के ऊपर ही अप्लाई करती हैं. तो जैसे फूड है वो हर कोई खाता है, डेली खाता है, और सभी का उसको हक है खाने का. तो ये दो कैरेक्टरिस्टिक्स है जो फूड प्रोडक्शन को अदर प्रोडक्टिविटी से अलग करती हैं. सो द आंसर ऑफ द फर्स्ट क्वेश्चन इज ए. सो द सेकेंड, अब फिर मैं इसको पहले नहीं पढ़ूंगा, आई विल रीड द नेक्स्ट पैसेज. अब नेक्स्ट पैसेज में बात हुई है कि फार्मर्स एवरीवेयर फेस मेजर रिस्क. इसमें रिस्क की बात हुई है कि क्या क्या उनको रिस्क फेस करने पड़ते हैं. तो स्पेशली डेवलपिंग कंट्री में उन्होंने बताया हुआ है. तो इस पैसेज को पढ़ने के बाद अभी किसी साइंटिस्ट का नाम तो आया नहीं, ना ही किसी ऑथर का नाम आया. तो आई विल गो टू अगेन हियर, अ रेफरेंस टू चेंजेस फेस्ड ओनली बाय फार्मर इन सर्टन पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड. तो कुछ रेफरेंस बताने हैं हमने, गिवन है उस पैसेज के अंदर, जो चैलेंजेस फेस किए जाते हैं, कुछ चैलेंजेस फेस किए जाते हैं ओनली बाय फार्मर इन सर्टन पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड. सर्टन पार्ट्स में उन्होंने डाल दिया डेवलपिंग कंट्री. सर्टन पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड मीन्स डेवलपिंग कंट्री. चैलेंजेस जो फेस किए जाते हैं ओनली बाय फार्मर. तो इसमें इसका यहां पर मेंशन हुआ है, फार्मर्स एवरीवेयर फेस मेजर रिस्क. यहां पर एवरीवेयर की बात हुई है कि बहुत मेजर रिस्क वो फेस करते हैं, इंक्लूडिंग एक्सट्रीम वेदर, लॉन्ग टर्म क्लाइमेट चेंज, प्राइस वोलेटिलिटी इन इनपुट एंड प्रोडक्ट. यहां तक तो वो एवरीवेयर की बात कर रहे हैं. हाउएवर स्मॉल होल्डर फार्मर इन डेवलपिंग कंट्री, यहां पर आ गया स्मॉल होल्डर फार्मर इन डेवलपिंग कंट्री. तो मस्ट इन एडिशन डील, तो जो छोटे किसान हैं डेवलपिंग कंट्री में वो एडिशनल प्रॉब्लम फेस करते हैं, एडवर्स एनवायरमेंट्स बोथ. यहां पर जो सेकंड क्वेश्चन है उसका वो आंसर हमें मिल गया, ये उसकी लोकेशन है. तो इसका जो आंसर जाएगा दैट इज बी. क्लियर. तो अब अगर मैं इनको पढ़ता रहता, कि मैं पहले इसको पढ़ता फिर इसका आंसर ढूंढता, इसको पढ़ता इसका आंसर ढूंढता, तो अगर मैं यही पॉलिसी यहां पर लगाता कि मैं इसको पढ़ता और इसका आंसर ढूंढने बैठ जाता, यहां से पढ़ता पढ़ता, और यू वुड बी सरप्राइज दैट कि इसका आंसर जाके एच पैसेज में है. तो दैट इज व्हाई आई रेकमेंड कि आप इसको पढ़ के आंसर मत ढूंढो, आप थॉरली पैसे पढ़ने स्टार्ट करो वन बाय वन, और जो भी पैसे पढ़ लिया उसके रिलेटेड आपको कौन सा आंसर मिल रहा है उस पॉलिसी के हिसाब से चलो. क्लियर. तो अब जो क्वेश्चन थर्ड है इसका आंसर आगे जाके है, तो लेकिन मैं अभी बता देता हूं आपको ये किस पैसेज के अंदर है. रेफरेंस टू द डिफिकल्टीज इन ब्रिंगिंग अबाउट कॉर्पोरेशन. तो कॉर्पोरेशन को लेके डिफिकल्टीज क्या आएंगी, कि अगर जो फार्मर है इकट्ठे होकर कोई काम करते हैं, अपनी रिस्क को अवॉइड करने की कोशिश करते हैं, तो उसमें क्या डिफिकल्टीज आ सकती हैं, इसका जो जिक्र है वो एच पैसेज के अंदर हुआ है. तो एच पैसेज में वो यहां पर हुआ है, वॉर्न दैट कलेक्टिव कलेक्शन डज नॉट कम एज फ्री गुड. जो कलेक्टिव एफर्ट्स हैं वो फ्री में आने वाला कोई चीज नहीं है. इट टेक्स
टाइम टाइम लगेगा, एफर्ट लगेगा और मनी टू ऑर्गेनाइज बिल्ड ट्रस्ट एंड एक्सपेरिमेंट्स। तो इसमें यहाँ पर ये मेंशन किया हुआ है इस थर्ड क्वेश्चन का जो आंसर, कि जो डिफिकल्टीज आएंगी कॉपरेशन में वो इसका जिक्र किसमें है, एच पैसेज में। आई होप इट इज क्लियर टू यू नाउ यहाँ पर। तो अब मैं आगे पढ़ता जाऊंगा। अब जैसे यहां तक मैंने पढ़ा, तो मैं इनफैक्ट जो लास्ट वाले क्वेश्चन है इनके ऊपर भी थोड़ा सा देख सकता हूँ, क्योंकि इनका आंसर कहीं पर भी हो सकता है। विच टू प्रॉब्लम्स आर मेंशन विच अफेक्ट फार्मर्स विद स्मॉल फॉर्म्स एंड इन डेवलपिंग कंट्रीज। तो डेवलपिंग कंट्री के अंदर जो छोटे किसान हैं उनको क्या प्रॉब्लम आ सकती हैं। तो जो बी पैसेज मैंने पढ़ा उसमें मुझे ये लगा कि द इफेक्ट ऑफ चेंजिंग वेदर पैटर्न की बात वहां पर हो रही है, तो मैं इसको डाउटफुल में डालकर यहाँ पर लगा सकता हूँ, क्योंकि अब तक ना ही लैक ऑफ डिमांड ऑफ लोकल फूड प्रोड्यूस्ड की बात हुई, ना ही लैक ऑफ इरिगेशन की कोई बात हुई अब तक। तो बीइंग अनेबल टू गेट इंश्योरेंस इसकी भी कोई बात नहीं हुई। हाँ, वेदर की जरूर बात हुई है जो हमने बी पैसे पढ़ा, द इफेक्ट्स ऑफ चेंजिंग वेदर। तो इसको मैंने एक बार डाउट में रख के इसको मार्क कर लिया। हैविंग अ सेल देयर गुड्स इन इंटरमीडिएटरी बायर, इसकी भी अभी कोई बात नहीं है। तो अभी मैं डाउट में रख रहा हूँ, इसको डी लगा के मैं आगे चलूंगा। फिर मैं सी पैसेज पढ़ूंगा। सी पैसेज में क्या मेंशन है, पार्टिसिपेंट्स इन ऑनलाइन डिबेट आर्ग्यू दैट अवर बिगेस्ट चैलेंज इज टू एड्रेस द अंडरलाइन कॉजेज ऑफ एग्रीकल्चर सिस्टम्स इनअवेलेबिलिटी टू इंश्योर सफिशेंट फूड फॉर ऑल एंड दे आइडेंटिफाइड एज ड्राइवर्स ऑफ द प्रॉब्लम अवर डिपेंडेंसी ऑन फॉसिल फ्यूल्स एंड अनसपोर्टिव गवर्नमेंट। एक तरह की इंट्रोडक्शन सी ही मैं इसको मान के चलूंगा, कि ऑनलाइन डिबेट हो रही है उसके ऊपर उन्होंने पहले बताया कि कौन कौन से चैलेंज हैं जो सभी किसान फेस कर रहे हैं, जो एग्रीकल्चर इंडस्ट्री है वो फेस कर रही है। तो ये जो सी पैसेज है ये ज़्यादा कोई यूजफुल है नहीं, इसमें कोई असर नहीं आएगा। तो आगे चलते हैं डी पैसेज में। वन ऑन द क्वेश्चन ऑफ मिटिगेटिंग द रिस्क फार्मर्स फेस मोस्ट एसियस्ट कॉल फॉर ग्रेटर स्टेट इंटरवेंशन। तो यहाँ पर पहले उस ऑथर का नाम आ गया ये वाला, तो मैं इसको सर्कल कर लूंगा जब भी इसका नाम आया। तो सर्कल करने के बाद मैं इसको यहाँ पर आ जाऊंगा और यहाँ पर इसकी एरो लगा लूंगा। मुझे पता चल जाएगा कि मैं इसके बारे में देख रहा हूँ अभी, किस एरो का ये मीनिंग रहेगा। तो ये क्या कह रहा है, कैन सिग्निफिकेंटली रिड्यूस रिस्क फॉर फार्मर बाय प्रोवाइडिंग बेसिक सर्विसेज। बेसिक सर्विसेज प्रोवाइड करके, ये इसकी स्टेटमेंट यहाँ से स्टार्ट हो जाती है कि गवर्नमेंट कैन सिग्निफिकेंटली रिड्यूस रिस्क फॉर फार्मर बाय प्रोवाइडिंग बेसिक सर्विसेज लाइक रोड टू गेट प्रोड्यूस मोर एफिशिएंटली टू द मार्केट और वाटर और फूड फूड स्टोरेज फैसिलिटीज टू रिड्यूस लॉसेस। तो ये बोल रहे हैं कि रोड इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काम कर दो, उससे क्या है जो किसान है वो अपना जो फूड है इजीली पहुंचा पाएंगे मार्केट के अंदर, और वाटर और फूड की स्टोरेज के ऊपर काम करना चाहिए ताकि जो फूड है वो लॉस ना हो। तो अगर मैं यहाँ पर आऊँ, यहाँ पर मैंने अब मार्क कर लिया, अब इन स्टेटमेंट्स को मैं पढ़ना स्टार्ट करूँगा। मैं देखूंगा कि सभी स्टेटमेंट में से कौन सी मोस्ट रेलेवेंट है, जो ये फर्स्ट पर्सन है नवाज इससे रेलेवेंट है। तो अगर मैं पहली स्टेटमेंट पढ़ूँ, फाइनेंशियल असिस्टेंस, असिस्टेंस का मीनिंग होता है हेल्प। फाइनेंशियल असिस्टेंस फ्रॉम द गवर्नमेंट डज नॉट अलाउ ऑलवेज गो टू द फार्मर। तो इसकी कोई बात नहीं हुई हुई, इसने कोई बात नहीं करी इसके रिगार्डिंग। फार्मर कैन बेनिफिट फ्रॉम कोलैबोरेटिंग, कोलैबोरेशन की कोई बात नहीं है यहाँ पर। बिजनेस फाइनेंशियल असिस्टेंस फ्रॉम द गवर्नमेंट कैन इम्प्रूव द स्टैंडर्ड, इसकी भी कोई बात नहीं हुई। फार्मर मे बी हेल्प्ड इफ देयर इज फाइनेंशियल इनपुट बाय द सेम इंडिविजुअल हु बाय फ्रॉम देम, इसकी भी कोई बात नहीं हुई, इस बंदे ने इसके रिलेटेड कोई बात नहीं करी। गवर्नमेंट्स कैन हेल्प टू रिड्यूस वेरिएशन इन द प्राइसेस, इसकी रिलेटेड भी कोई बात नहीं हुई। तो अगर मैं देखूँ यहाँ से लेके यहाँ तक, तो इन सभी में से इस बंदे ने इससे रिलेटेड कोई बात ही नहीं करी। तो मेरे पास एक ही ऑप्शन बची। अब इसको अगर मैं पढ़ूँ, इम्प्रूवमेंट्स
टू इंफ्रास्ट्रक्चर, इंफ्रास्ट्रक्चर की वो बात कर रहा है, कैन हैव अ मेजर इंपैक्ट ऑन द रिस्क ऑफ द फार्मर. तो इजी है, इसका जो आंसर है वो ए चला गया पहले का. तो नाइन्थ का जो आंसर है दैट इज ए. तो अब फिर मैं आगे पढ़ूंगा, फिर एक और साइंटिस्ट का नाम आ गया यहां पर, सोफिया मर्फी. तो यहां पर मैं देखूंगा, हाँ ये है यहां पर बी के ऊपर, सोफिया मर्फी है. तो मैं इसके ऊपर थोड़ा सा फोकस करूंगा, ये क्या बोल रहा है. सीनियर एडवाइजर्स एडवाइजर टू द, इसका जो डेजिग्नेशन वगैरह बताई गई है, सुजेस्ट, क्या सुजेस्ट करता है, द गवर्नमेंट प्रोक्रूटमेंट एंड होल्डिंग ऑफ स्टेक होल्डर्स सुजेस्ट दैट द प्रोक्रूटमेंट एंड होल्डिंग ऑफ स्टॉक्स बाय द गवर्नमेंट कैन ऑल्सो हेल्प मिटिगेटिंग वाइल्ड स्विंग्स ऑफ द फूड प्राइसेस बाय एलिवेटिंग अनसर्टेनिटीज अबाउट मार्केटिंग सप्लाई. तो इसमें वो गवर्नमेंट का रोल बता रहा है. मुझे टू बी ऑनेस्ट इसका मीनिंग नहीं पता, मैंने देखना रह गया. तो खैर जरूर तो नहीं है कि आपको ईच एंड एवरी मीनिंग पता हो, लेकिन इसमें बात क्या हो रही है कि जो गवर्नमेंट है, स्टॉक्स होल्डिंग की बात हो रही है, जो गवर्नमेंट है वो हेल्प कर सकती है जो वाइल्ड स्विंग्स ऑफ फूड प्राइसेस, जो फूड के प्राइसेस बहुत ज्यादा चेंज हो रहे हैं, अगर उनको उनके ऊपर कंट्रोल करे और बाय एलिविएटिंग अनसर्टेनिटीज अबाउट, क्यों वो जो फूड प्राइसेस हैं वो चेंज होते हैं, क्योंकि जो मार्केट में अगर फूड कम और ज्यादा आ जाए उस हिसाब से जो प्राइसेस हैं वो चेंज हो रहे हैं. तो अगर गवर्नमेंट वो सप्लाई को अंडरस्टैंड करे, कम और ज्यादा को एडजस्ट करे, तो मे बी ये प्रॉब्लम सॉल्व हो सकती है, किसान जो रिस्क ले रहा है. तो अगेन मैं पढ़ने की कोशिश करूंगा. फाइनेंशियल असिस्टेंस की कोई बात नहीं करी मर्फी ने. फार्मर कैन बी बेनिफिटेड फ्रॉम कोलैबोरेटिंग, फिर इसकी कोई बात नहीं हुई. फिर फाइनेंशियल असिस्टेंस फ्रॉम द गवर्नमेंट कैन इम्प्रूव द स्टैंडर्ड, इसकी भी कोई बात नहीं हुई. फार्मर मे बी हेल्प इफ देर इज फ्रेशर इनपुट, फाइनेंशियल इनपुट की भी कोई बात नहीं हुई. बट क्लियरली मैंशन है गवर्नमेंट कैन हेल्प टू रिड्यूस वेरिएशन इन द प्राइसेस. तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, बी आंसर आ जाएगा, क्योंकि यहाँ पर प्राइस वेरिएशन की बात हो रही है, अगर उसको कम कर दो. और यहाँ पर ये क्लियरली मैंशन है कि गवर्नमेंट अगर ये वाइल्ड स्विंग्स ऑफ फूड प्राइसेस को कंट्रोल कर ले तो ये जो एग्रीकल्चर के रिस्क हैं उनको कम किया जा सकता है. क्लियर? सो आई होप यू आर गेटिंग माई टेक्निक कि मैं किस हिसाब से चल रहा हूँ. तो ये मेरा डी पैसेज हो गया. फिर मैं आगे पढ़ूंगा. अब जिस भी नेक्स्ट ऑथर का मेरे पास आएगा उसको बस मैं सर्कल कर लूंगा इस तरह से. तो अब ये सेंगन फैन की बात हो रही है, सॉरी प्लीज बेयर विद माई प्रोनाउंसिएशन, ज्यादातर साइंटिस्ट के नाम मैं अच्छे से प्रोनाउंस नहीं करता. सेंगन फैन जो इसका आगे डेजिग्नेशन बताई हुई है, ये क्या बोल रहा है, हेल्ड अप सोशल सेफ्टी नेट्स एंड पब्लिक वेलफेयर प्रोग्राम्स इन इथोपिया, या आगे कंट्री का कोई नाम है, ब्राजील एंड मैक्सिको एज वैल्यूएबल वेज टू एड्रेस पॉवर्टी अमंग फार्मिंग फैमिलीज. हेल्ड अप सोशल सेफ्टी नेट्स, तो सोशल सेफ्टी नेट्स में आ जाता है कि अब जो किसान है उसको फाइनेंशियली सपोर्ट करो, कई हद तक ये चीज आ जाती है. हेल्ड अप सोशल सेफ्टी नेट्स एंड पब्लिक वेलफेयर प्रोग्राम्स इन इथोपिया एज वैल्यूएबल वेज टू एड्रेस द पॉवर्टी अमंग फैमिलीज एंड रिड्यूस द वल्नरेबिलिटी टू एग्रीकल्चर शॉक. तो उन्होंने एक सोल्यूशन दिया कि सोशल सिक्योरिटी प्रोवाइड की जाए, तो उससे क्या हो सकता है, किसान की जो प्रॉब्लम है सॉल्व हो सकती है. तो अगर मैं फिर ऊपर से पढ़ना स्टार्ट करूंगा, फाइनेंशियल असिस्टेंस फ्रॉम द गवर्नमेंट डज नॉट ऑलवेज गो टू द फार्मर हु नीड द मोस्ट, इसकी यहां तक तो कोई बात नहीं हुई. फिर आगे चलूंगा, फार्मर कैन बेनिफिट फ्रॉम कोलैबोरेटिंग एज अ ग्रुप, इसकी भी कोई बात नहीं हुई. फाइनेंशियल असिस्टेंस फ्रॉम द गवर्नमेंट कैन इम्प्रूव द स्टैंडर्ड्स ऑफ लिविंग, फाइनेंशियल असिस्टेंस फ्रॉम द गवर्नमेंट कैन इम्प्रूव द स्टैंडर्ड ऑफ द लिविंग ऑफ द फार्मर. सो ये इससे कुछ रेलेवेंट शायद बात हो रही है. फाइनेंशियल असिस्टेंस जैसे मैंने पहले बताया था कि मनी प्रोवाइड करना है, असिस्टेंस मीन्स हेल्प.
फ्रॉम द गवर्नमेंट कैन इम्प्रूव द स्टैंडर्ड लिविंग ऑफ द फार्मर. तो ये जो थर्ड बंदा है सेनेगन फैम, ये बात कर रहा है यहाँ पर ई के ई पैसेज के फर्स्ट सेकेंड लाइन में. हेल्ड अप सोशल सिक्योरिटी नेट्स एंड पब्लिक वेलफेयर प्रोग्राम इन इथियोपिया मेक्सिको वैल्यूएबल वेज टू एड्रेस द पॉवर्टी अमंग फैमिलीज एंड रिड्यूस द देयर वल्नरेबिलिटी. वल्नरेबिलिटी होती है जो उनकी कमजोरी है एग्रीकल्चर शॉक्स को. क्लियर? तो इसका आंसर आ गया सी. तो अब फिर मैं आगे बढ़ूंगा. However, some commentators responded that cash transfer to poor families do not necessarily translate into increased food security. तो कुछ बंदे कहते हैं कि पैसे प्रोवाइड करना उनकी प्रॉब्लम सॉल्व नहीं कर सकता. Regarding state subsidies, जो आगे अब इस रॉके जो नेक्स्ट बंदा आ गया रॉके कबीर. अब देखो इसका नाम मेंशन है यहाँ पर या नहीं है. है यहाँ पर डी आ गया मेरा. तो नेक्स्ट टारगेटर है रॉके कबीर है. अब ये क्या बोल रहा है रॉके कबीर, ये इसकी डेजिग्नेशन बता दी. यहाँ से स्टार्ट हुआ इसका जो कमेंट है. कमेंटेड इन हर एसे दैट दीज हैव नॉट कंपनसेटेड फॉर द स्ट्रेंग होल्ड एक्सरसाइज्ड बाय द प्राइवेट ट्रेडर्स. तो एक तो ये इसकी स्टेटमेंट है, इसको हाईलाइट कर सकते हैं. इसमें खैर मुझे प्रॉपरली क्लियर नहीं कि ये क्या बोल रहा है, लेकिन इसको चलो हाईलाइट करते हैं. हैव एंड कंपनसेटेड फॉर द स्ट्रेंगल होल्ड एक्सरसाइज बाय द प्राइवेट ट्रेड. इनफैक्ट स्टडी शो दैट 60% ऑफ बेनिफिशियरी ऑफ सब्सिडीज आर नॉट पुअर. तो इसमें आगे बताया है कि स्टडी बता रही है कि जो 60% बेनिफिशियरी हैं सब्सिडीज के वो पुअर लोग नहीं हैं, बट रिच लैंड ओनर्स एंड नॉन फार्मर ट्रेड्स. तो इसमें ये इस चीज को शायद क्रिटिसाइज कर रहा है कि जो हम फाइनेंशियल हेल्प करते हैं कि वो उतनी यूजफुल नहीं है. तो अगर मैंने यहाँ पर डी, अब मुझे पता चल गया कि जो रॉक के है वो डी है. तो यहाँ पर मैं अब एक एक स्टेटमेंट को पढ़ना स्टार्ट करूंगा. Financial assistance from the government does not always go to the farmer who most needed. तो यहाँ से ही अब इसका पहले का आंसर ही डी चला गया. पहले में मुझे क्लियर हो गया कि ये बात कर रहा है कि जो financial assistance देते हैं वो जनरली फार्मर के पास नहीं पहुँचती. Who needed means जो poor है जिसको जरूरत है वो financial assistance उस बंदे के पास पहुँचती नहीं. क्लियर? तो खैर मुझे डी मिल गया आंसर, लेकिन फिर भी मैं बाकी स्टेटमेंट्स को भी पढ़ूंगा. अब जैसे सिक्स्थ मेरी ऑलरेडी पता चल गई, एट्थ मुझे पता है, नाइन्थ पता है. तो ज्यादा से ज्यादा मैं ये पढ़ लूंगा. फार्मर्स कैन बेनिफिट फ्रॉम कोलैबोरेटिंग, ये इसकी भी कोई बात नहीं हो रही. फार्मर मे बी हेल्प्ड इफ देयर इज फाइनेंशियल इनपुट बाय द सेम इंडिविजुअल, इसकी भी कोई बात नहीं हो रही. तो डी इसका आंसर आ जाएगा फोर्थ का. तो अब मैं आगे पढ़ूंगा. आगे जाके नवाजे मर्फी फैन, अब ये तीनों की बात कर रहा है यहाँ पर. ये काफी कंफ्यूजिंग था जो अब तक हमने बंदे पढ़े, तीनों की बात कर रहे हैं सारे पैराग्राफ के अंदर. वो क्या आर्ग्यू करते हैं, आर्ग्यू देयर प्राइवेट रिस्क मैनेजमेंट टूल्स लाइक प्राइवेट. तो अगर मैं फटाफट पढ़ता जाऊंगा तो अभी अगर मैं इसी को ही टारगेट करूं, मैं नेक्स्ट बंदे का नाम ढूंढने की कोशिश करूंगा. पैट मोने. तो खैर ये मेरी टेक्निक नहीं है कि मैं स्किप कुछ नहीं करता, मैं पढ़ता जाता हूँ, ध्यान से पढ़ता जाता हूँ. अगर मुझे किसी और साइंटिस्ट का नाम नहीं आया तो कोई बात, अगर मुझे ये क्वेश्चन हेल्प करने में आंसर होगा तो मैं इस क्वेश्चन को देखता जाऊंगा. तो अगर मैं अभी यहाँ पर तो हम डिस्कशन ही कर रहे हैं, तो वी कैन डायरेक्टली गो टू द नेम ऑफ द पर्सन. तो अगर मैं आगे देखूं तो क्या है इस बंदे का नाम, मैट मोने कहाँ पर गया. तो अगर अब ये सारा पैसेज तो इन तीनों के ऊपर ही है. तो अगर मैं आगे पढ़ूंगा तो ये जो नेक्स्ट ऑथर का नाम आया वो यहाँ पर आया, पैट मोने. तो जो पैट मोने कह रहा है, जो भी इसने स्टेटमेंट दी, पैट मोने बोल रहा है सुजेस्ट इफ वी आर टू सर्वाइव क्लाइमेट चेंज, कि अगर हमने क्लाइमेट चेंज को सर्वाइव करना है वी मस्ट अडॉप्ट पॉलिसीज दैट लेट
Piacids diversify the plant and animal species and varieties breeds that made up of our menus. तो ये ऐसे बात कर रहा है कि हम adopt करेंगे climate change को और अपनी eating habits को change करेंगे so that हम survive कर सकें. लेकिन इसके related इन जो options हैं किसी में भी इसके related बात नहीं हो रही. तो जो पैट मोने है ये किसी भी ऑप्शन में लाई नहीं कर रहा. अगर आप ध्यान से पढ़ोगे कोई भी क्लाइमेट चेंज और फूड हैबिट्स को अडॉप्ट करने की बात नहीं हो रही. तो यहाँ पर दो ही ऑप्शन बच गई, एक कोलैबोरेशन की है और दूसरी है कि जो फार्मर को फाइनेंशियल इनपुट है वो इंडिविजुअल बंदे से आनी चाहिए. तो इस तरह से है क्लाइमेट चेंज के रिलेटेड कोई भी यहाँ पर बात नहीं. तो ई तो ऑप्शन से निकल ही जाएगा. तो अब अगर आगे मैं थॉरली पढ़ता जाऊंगा तो जो नेक्स्ट ऑथर का नाम आया वो यहां पर आके आता है इस पैसेज के अंदर, जियोल टॉन. तो जियोल टॉन क्या बोल रहा है, तो एक तो इसने जो हमने पहले आंसर लगाया था कि जो कॉर्पोरेशन है इतनी इफेक्टिव नहीं हो सकती, इसके रिगार्डिंग बात की हुई है कि इफेक्टिव नहीं, इसने बोला कि चैलेंजिंग है. तो अगर इसको आगे पढ़ेंगे तो ये इसका भी देख सकते हैं हम. तो जो ये जियो टॉन बात कर रहा है यहाँ पर, वो जो उसने एक अपोजिट व्यू दिया तो उसका भी यहाँ पर कुछ भी मेंशन नहीं है. तो ये जो सारा बीपी है जो कोऑपरेशन के ऊपर ही है कि फार्मर इकट्ठे होकर कैसे काम कर सकते हैं, लेकिन इसमें मर्फी दोबारा से कोई डिस्कशन करने लग गया, मर्फी का नाम दोबारा से आ गया. तो इसमें इसने दोबारा से मैंशन किया कोलेक्टिव एक्शन ऑफर एन इम्पॉर्टेंट वे फॉर फार्मर टू स्ट्रेंथन देयर पोलिटिकल एंड इकोनॉमिकल बारगेनिंग पावर एंड टू रिड्यूस देयर बिजनेस रिस्क. तो यहाँ पर मर्फी ने जो कोऑपरेशन है इकट्ठे होकर काम करने को थोड़ा सा उसका बेनिफिट बताया. तो इसके रिगार्डिंग जो बात थी यहाँ पर जो फिफ्थ है, फार्मर कैन बेनिफिट फ्रॉम कोलेबोरेटिंग एज अ ग्रुप. तो इसका यहाँ पर बी है मर्फी का, तो इसका आंसर क्या चला जाएगा, बी है. इस क्वेश्चन की जो लोकेशन है इट लाइज इन इन द एच पैराग्राफ, दिस इज हेयर. फाइन. तो ये टोन का भी कोई बात ऊपर स्टेटमेंट नहीं है, तो इसको भी मैं अभी क्रॉस कर दूंगा. तो अभी एक स्टेटमेंट यहाँ पर बची हुई है. तो अगर मैं आगे और पढ़ू तो आगे जिस बंदे का नाम, अब जैसे एक नया नाम आया था मेरे पास ये वाला वीरो जी, लेकिन वीरोजी का यहाँ पर नाम मेंशन ही नहीं है, तो इसकी मैं कोई टेंशन नहीं लूंगा. तो अगर मैं आगे पढ़ता जाऊंगा तो यहाँ पर जो सोनाली बिशत की बात हुई है, सोनाली बिशत ये लास्ट वाली रहेगी मेरे पास, सोनाली बिशत. तो अगर मैं सोनाली बिशत की पढ़ू ये क्या बोल रही है, यहाँ पर है फाउंडर एंड एडवाइजर, यहाँ पर आ गया रोड दैट कम्युनिटी सपोर्टर एग्रीकल्चर वेयर कंज्यूमर्स इन्वेस्ट इन लोकल फार्मर बाय सब्सक्रिप्शन एंड ग्रंटी प्रोड्यूस्ड अ फेयर प्राइस इज अ रिस्क शेयरिंग मॉडल वर्थ मोर अटेंशन. तो ये बात कर रही है कि जो किसानों से बंदे फूड लेते हैं जो कंज्यूमर है, अगर वो किसान को अश्योर करे कि वो जो भी उगाएगा हम लेंगे ही लेंगे, और अगर उसका कोई गारंटी करे कि जो भी वो उगाएगा हम उसको लेंगे, उसके प्राइस फेयर प्राइस के ऊपर लेंगे, तो मीन्स कंज्यूमर की इन्वॉल्वमेंट दिखाई जा रही है, ऐसी कुछ बात हो रही है. तो इस बाकी तो हमने ऑप्शन ढूंढ ही ली, एक ही बंदा है इसकी, एक ही की बची है, तो काफी पॉसिबिलिटी है कि सेवंथ का जी जाएगा. फार्मर मे बी हेल्ड इफ देयर इज अ फाइनेंशियल इनपुट बाय द सेम इंडिविजुअल हु बाय इट. तो यहीं पर जी में इसकी बात हो रही है इस चीज की, तो इसका जो आंसर है दैट इज जी. क्लियर, द लोकेशन इज हियर. तो अब सिर्फ मेरे पास ये लास्ट टू फोर क्वेश्चन बच गए. अब पहले में क्या था, विच टू प्रॉब्लम आर मैंशन विच अफेक्ट फार्मर्स विद स्मॉल फार्म्स इन डेवलपिंग कंट्री. तो कौन सी दो प्रॉब्लम्स हैं जो मेंशन की हुई है इस आर्टिकल के अंदर, जो स्मॉल फार्मर, इसको बड़ा ध्यान से पढ़ना होगा, स्मॉल फार्मर इन डेवलपिंग कंट्री. तो मुझे ये देखना होगा कि स्मॉल फार्मर की ही बात हो रही है डेवलपिंग कंट्री में, कोई लार्ज फार्मर की या सभी ऑल अक्रॉस द वर्ल्ड की बात तो नहीं हो रही. इस चीज को ध्यान रख के मैं आंसर करूंगा. अब जैसे लैक ऑफ डिमांड, मेरी एलिमिनेशन टेक्निक है, मैं सोचूंगा कि कौन सी ऑप्शन है जो मेरी
चांसेस इसके कम है, सबसे पहले मैं उसको निकाल दूंगा यहाँ से। लैक ऑफ डिमांड फॉर लोकल प्रोड्यूस्ड फूड, इसकी कोई बात नहीं हुई, इवन थ्रू आउट द आर्टिकल इसके ऊपर कोई बात नहीं हुई हुई कि जो लैक ऑफ डिमांड फॉर लोकली प्रोड्यूस्ड फूड कि लोग ज़्यादा बाहर से फूड खाना पसंद करते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है। लैक ऑफ इरीगेशन प्रोग्राम, इरीगेशन के ऊपर तो सारे टॉपिक में कहीं पर नहीं आया, तो ये तो दो ऑप्शन पहले ही निकल गई। बींग अनेबल टू गेट इंश्योरेंस, इसकी बात है लेकिन इसको इतना हाईलाइट नहीं किया गया कि जो फार्मर हैं वो इंश्योरेंस नहीं ले पाते, लेकिन इसको हम इतना डायरेक्टली क्रॉस नहीं लगाएंगे, फिर भी इसको ऑप्शन में रख सकते हैं। बींग अनेबल टू गेट इंश्योरेंस, लेकिन इसके ऊपर ज़्यादा एम्फेसाइज नहीं किया गया, तो इसको भी मैं निकाल सकता हूँ। द इफेक्ट ऑफ चेंजिंग वेदर पैटर्न, तो ये तो मैंने पहले ही फाइनल कर दिया था, लेकिन अगर आप थोड़ा सा और श्योर करना चाहते हो तो इस जी पैसेज के अंदर इन्होंने क्लाइमेट चेंज की बात की हुई है। क्लाइमेट चेंज एंड कंसिक्वेंसली फॉर स्मॉल स्केल एग्रीकल्चर, फैन एक्सप्लेन्ड दैट इन एडिशन टू रिड्यूसिंग क्रॉप यील्ड, क्रॉप की जो उत्पाद है वो तो कम होते ही होता है, क्लाइमेट चेंज इंक्रीजेस द मैग्नीट्यूड एंड द फ्रीक्वेंसी ऑफ एक्सट्रीम वेदर कंडीशन। तो यहाँ पर मैं श्योर हो सकता हूँ कि इसका डी तो एक आंसर है ही है। अब वैसे तो मेरे पास ऑप्शन एक ही बची, मैं ऊपरी तीर निकल गई तो मैं इसके साथ वैसे ही चला जाऊंगा, लेकिन फिर भी मैं इसकी भी लोकेशन ढूंढ सकता हूँ। हैविंग टू सेल देयर गुड्स टू इंटरमीडिएटरी बायर्स, जो इंटरमीडिएटरी बायर्स हैं उनको, जो बिचौले हैं उनको, जो फूड है वो उनको बेचना पड़ता है, इस तरह से कुछ बात हुई हुई है। तो इंटरमीडिएटरी बायर की हमने पढ़ा था, यहाँ पर लिखा हुआ है सम पार्टिसिपेंट्स एक्सप्लेन दैट मार्केट प्राइस वोलेटिलिटी इज ऑफन वर्सन बाय द प्रेजेंस ऑफ इंटरमीडिएटरी परचेजर्स हु टेकिंग एडवांटेज ऑफ फार्मर्स वल्नरेबिलिटी डिक्टेट प्राइस। तो यहाँ पर प्राइस वेरिएशन की जो एक प्रॉब्लम हाईलाइट की गई थी, तो यहाँ पर हम ये कुछ रेलेवेंट लग रही है उस चीज के बाद। तो इसको लगाने के मेरे दो कारण हैं, एक तो ओपनली तीन ऑप्शन इतनी ज्यादा सूटेबल नहीं है, और जो जो लास्ट ऑप्शन है कहीं ना कहीं उसकी जिक्र किया हुआ है, तो इसके जो ऑप्शन चलेगी वो डी और ई आ जाएगी। क्लियर। तो अब सॉल्यूशन की बात करते हैं, तो विच टू एक्शंस आर रिकमेंडेड फॉर इम्प्रूविंग कंडीशन ऑफ द फार्मर, तो थ्रू आउट द आर्टिकल कौन से दो एक्शन है जो रिकमेंडेड किए गए हैं प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। अगेन मैं एलिमिनेशन टेक्निक के ऊपर अलाई करूंगा। रिड्यूसिंग द साइज ऑफ द फूड स्टॉक, इसकी कोई बात नहीं हुई सारे आर्टिकल के अंदर, अगर आपने ध्यान से पढ़ा होगा तो आप बड़ी क्लियरली इस चीज को समझ सकते हो। अटेम्प्टिंग टू इंश्योर द प्राइसेस राइज अ सर्टेन टाइम्स ऑफ द ईयर, ये डाउटफुल था कि अटेम्प्टिंग टू इंश्योर दैट प्राइसेस राइज इन द सर्टेन टाइम्स ऑफ द ईयर, कि इसके ऊपर एफर्ट किया जाए कि प्राइस राइज कर जाए, लेकिन राइज की कोई बात नहीं हुई, कंट्रोल करने की जरूर बात हुई हुई थी। तो इसको मैं क्वेश्चन मार्क लगा के चलूंगा, ना ही मैं इसको क्रॉस कर सकता हूँ ना ही इसको 100% में सही लगा सकता हूँ। ऑर्गेनाइजिंग कोऑपरेशन बिटवीन द वाइड रेंज ऑफ इंटरेस्टेड पार्टीज, ऑर्गेनाइजिंग कोऑपरेशन बिटवीन द वाइड रेंज ऑफ इंटरेस्टेड पार्टीज, ये भी काफी कंफ्यूजिंग था कि जो वाइड रेंज ऑफ इंटरेस्टेड पार्टीज हैं उनको आपस में कोऑपरेशन कराई जाए, लेकिन इसमें इंटरेस्टेड पार्टीज वर्ड ने मुझे इसको डिनाई करवाया, क्योंकि जो कोऑपरेशन की बात हो रही है वो स्मॉल स्केल फार्मर में हो रही है, कोई इंटरेस्टेड पार्टीज की यहाँ पर कोई बात नहीं हो रही, तो इसको भी मैं निकाल सकता हूँ यहाँ से। एनकरेजिंग कंज्यूमर्स टू टेक अ फाइनेंशियल स्टेक इन द फार्मिंग, ठीक है जी, स्टेक, आई होप इसका मीनिंग आई एम नॉट 100% क्लियर, अब चेक कर लेना इसका मीनिंग क्या है। स्टेक आई थिंक फाइनेंशियल स्टेक रिस्क हो सकता है इसका मीनिंग। एनकरेजिंग कंज्यूमर्स टू टेक फाइनेंशियल स्टेक इन द फार्मिंग, तो इसमें जो लास्ट पैसे में हमने पढ़ा, यहाँ पर जो सोनाली बात कर रही है, तो ये इससे रेलिवेंट एक सोल्यूशन लग रहा है, तो मैं इसको डी को टिक लगाऊंगा, तो मार्क करूंगा कि ये इसका आंसर है। तो लास्ट वाली ऑप्शन क्या है, मेकिंग कंज्यूमर्स अवेयर ऑफ द रीजन फॉर चेंजिंग फूड प्राइसेस, तो ये भी मुझे रेलिवेंट नहीं लग रही कि ये तो आंसर है नहीं इसका। मेकिंग कंज्यूमर्स अवेयर ऑफ द रीजन फॉर चेंजिंग फूड प्राइसेस, तो अभी फिर एक चीज रह गई, अब ये तो मैंने क्रॉस कर दिया,
तो ये एक्चुअली मैं थोड़ा सा गलत कर गया, ये नहीं आएगा। इसका आंसर एक्चुअली सी ही है, ऑर्गेनाइजिंग कोऑपरेशन बिटवीन द वाइड रेंज ऑफ इंटरेस्टेड पार्टीज। तो इंटरेस्टेड पार्टीज, जब पार्टीज वर्ड सुनते हैं तो मुझे कोई भी ये समझ सकता है कि यहाँ पर बिजनेस या स्टेक होल्डर की बात हो रही है, लेकिन कोऑपरेशन के ऊपर एक पूरा पैसेज लिखा हुआ है और वो काफी कॉन्फिडेंट है इस सोल्यूशन को लेके, तो सी इसका आंसर जाएगा। तो पहला नहीं हो सकता, दूसरा नहीं हो सकता, जो तीसरा है उसके भी कोई चांस नहीं है। डी को लेके मैं श्योर था, सी को लेके थोड़ा सा डाउटफुल था, लेकिन इसके साथ मैं जा सकता हूँ, तो सी और डी इसके आंसर आ जाएंगे। आई होप दिस वीडियो वुड बी यूजफुल फॉर यू। थैंक यू वेरी मच फॉर वॉचिंग।